Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. तो है गाइस, वेलकम टू द माय न्यू ब्लॉग। तो भाई बहुत कितना भाई अगला ब्लॉग कब डाले थे भाई? हो गया 2 दिन। हाँ भाई 2 दिन हो गया। भाई क्या करें भाई, रक्षाबंधन तो, और रक्षाबंधन कहाँ जा रहे थे भाई? अभी मार्केट जा रहे हैं फिलहाल तो। हाँ भाई पहले मार्केट जाएंगे, तो मार्केट में सामान लेना है क्योंकि यहाँ पे 4 तारीख से बोल रहा है कि लॉकडाउन यहाँ पे फुल मतलब सील एक तरफ से हो जाएगा ना भाई, क्योंकि 6 पुलिस वाला का हो गया। हाँ भाई मतलब यहाँ पे जो यहाँ पे क्या हो गया, 6 को पॉजिटिव हो गया है, तो यहाँ वो भी भाई साहब पुलिस वाले को हुआ है, तो बस इसलिए शायद सील हो सकता है, तो इसलिए हम लोग जा रहे हैं सामान वामान लेंगे, उसके बाद फिर आगे आप लोग को एक चीज़ दिखाएंगे। वापस से जाएंगे अपने वहाँ अड्डे पे, बाइक लाना है, एक बाइक लाना चलिए दिखाते हैं। वेल ब्रदर, जैसा कि देख रहे हो, क्या देख रहे हो भाई? बता सोशल डिस्टेंसिंग का मार लिया है, मतलब डैश कर दिया एक तरह से बोल सकते हो। कोरोना पॉजिटिव जा रहे हैं, देख लो भाई साहब। देखिए यहाँ पॉजिटिव वाले जा रहे होंगे शायद, अरे एक्सीडेंट वाला पॉजिटिव नहीं था, एक्सीडेंट था। बहुत ज़्यादा यार, पूरा मुंह का हुलिया बिगड़ा हुआ था भाई। भाई क्या कर सकते हैं, गजब छीर हो गया था, देखा भाई देखे भाई हद डर लग रहा है यार। जितना क्रिमिनल डरने लग रहा था, चेहरा देख के भी बाप रे बाप। भाई यार भीड़ देखो यार, गाड़ी लगा बस कर देख रहे 2 कलर का आलू भाई, 2 कलर का आलू तो है ये, देखिए जाते नहीं है बाबूलाने के लिए। अंकल मास्क कहाँ है अंकल आपका? तो सब मालूम है, मास्क लगाइए पहले ऐसे मत कीजिए। My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this. Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch, that's the consequence. I got this, I will not quit, man, I'm on it, honest. I'm gon' launch quick, man, I'm gone. It's just a matter of time before I'm over the climb and moving under my prime. Just quit my 9 to 5, I'm rocking. तो हम जा रहे हैं क्या लाने राज? सब्जी वेजिटेबल में क्या? चलो लेट्स गो।